लोग ऐसा कहते हैं कि वो इश्क में गिरते हैं, पर मेरा ऐसा कहना है कि गिर के संभलना तो हो ही जाता है। इश्क का मज़ा संभल संभल के गिरने में है। तो आज जो मैं अपनी कविता प्रस्तुत करने जा रहा हूँ उसका कोई शीर्षक तो नहीं है, क्योंकि मैं अपनी कविता को शीर्षक नहीं दे पाता हूँ। मुझे ऐसा लगता है कि अगर मैं शीर्षक दे दूँ तो पूरी कविता मेरी उस शीर्षक से ही ना जोड़ के देख लें सब। तो मुझे इस बात का थोड़ा डर लगता है। मुझे ऐसा लगता है कि मेरी कविता की हर एक पंक्ति जो है वो एहसासों में उतरनी चाहिए और सांसों से होके दिल तक पहुंचनी चाहिए। तो अब मैं आपको अपनी कविता सुनाना चाहूँगा। उसकी पहली पंक्ति कुछ ऐसे है कि जो जिससे भी आप प्यार करते हो उसको आपके बारे में कम से कम इतनी तो जानकारी होनी चाहिए। तो ये उस जानकारी के बारे में है। अपने इश्क में मुझे संभालने की तैयारी रखो, मेरी जान हो तुम, मेरी कम से कम इतनी तो जानकारी रखो, है ना। अपने इश्क में मुझे संभालने की तैयारी रखो, मेरी जान हो तुम, कम से कम मेरी इतनी तो जानकारी रखो। मेरे सारे नज्म तुमसे हैं, मेरे सारे नज्म तुमसे हैं, मेरे ख्यालों से तुम यारी रखो। सुन के मेरे अल्फाज फना हो जाएंगे, सुन के मेरे अल्फाज फना हो जाएंगे। अपने जुबां पर मेरी शायरी रखो, बात पहले दूसरे इश्क की नहीं है, बात पहले दूसरे इश्क की नहीं है। बस इस बार मेरी मोहब्बत को अपनी मोहब्बत में जारी रखो। कैसे बताऊं कितना कुछ पा लिया है तुम्हारी आंखों में मैंने, अपनी चाहत के टमटम में मुझे एक सवारी रखो। तुमने जो शुरुआत से शुरुआत किया है, तुमने जो शुरुआत से शुरुआत किया है, बस इसका अंत ना हो ऐसी अपनी खुमारी रखो। कहीं तुम्हारे इश्क में बिगड़ ना जाऊं, कहीं तुम्हारे इश्क में मैं बिगड़ ना जाऊं, मुझे संभालने की थोड़ी सी तो जिम्मेदारी रखो। तुम आंदोलन हो मेरी, मुझे अपना क्रांतिकारी रखो। तुम्हें जीना है कयामत तक मुझे, तुम मुझे सबसे पहला और सबसे आखिरी रखो। किसी और को दिखती नहीं बेसब्रियां मेरी, किसी और को दिखती नहीं बेसब्रियां मेरी, तुम अपना सब्र मुझ में वारी रखो। नई महफिलें मुझे नासाज कर देती हैं, नई महफिलें मुझे नासाज कर देती हैं, तुम अपनी नज़रों से मेरी नज़रें उतारी रखो। अब इसकी जो आखिरी पंक्ति है कुछ इस तरह से है। वादा है तुमको हर शाम लिखूंगा मैं, वादा है तुमको हर शाम लिखूंगा मैं, तुम बस अपनी उंगलियां मेरी उंगलियों पे बारी बारी रखो। मेरे जज्बातों की अमिट कहानी हो तुम, मेरे जज्बातों की अमिट कहानी हो तुम, मेरे हर गीत में अपनी फनकारी रखो। तो ये थी मेरी कविता और उम्मीद करता हूँ कि आप सबको पसंद आई होगी, आपके रूह तक मेरी बात पहुँची होगी। और अगले बार तक के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ। मिलता हूँ आपसे फिर से अपने कुछ नए तराने, अपने कुछ नए नज़्म गीत